बटुक भैरव की बहुत सारी कहानियाँ हैं। अगर आपको पता हो तो बहुत ही अच्छा, लेकिन बहुत कम ही कहानियाँ हम लोग जानते हैं। जब मैंने बटुक भैरव पर थोड़ा सा रिसर्च किया तो मुझे कुछ कहानियाँ मिली हैं जो मैं आज शेयर कर रही हूँ। ये वीडियो कुछ लंबा हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर एटलीस्ट 2, 3 या 4 स्टोरी हैं। तो अगर आपको सुनने का इच्छा हो तो पूरा स्टोरी ज़रूर सुने बटुक भैरव के बारे में। बटुक भैरव की उत्पत्ति की कथा बहुत सारी है, जिसमें से एक है कि आपद नामक एक राक्षस ने बहुत किस्म के तांत्रिक साधना कर बहुत शक्तिशाली हो गया था और अपना कठोर तप कर ब्रह्मा जी से वरदान भी ले लिया था कि अतीत, वर्तमान और भविष्य में किसी के हाथों मारा नहीं जा सके, और ब्रह्मा जी ने भी वरदान दे दिया था। फिर उसका अत्याचार हर एक जीव जंतु, मनुष्य, देवता, राक्षस सभी को मिलने लगा, क्योंकि उसे मारा नहीं जा सकता था। तो सभी लोगों में भय, अत्याचार इत्यादि उत्पात बढ़ चुके थे। इस विपत्ति के निवारण के लिए शिव जी के पास सभी देवी देवता गए और अपात के दुष्कर्म सुनकर भगवान शिव जी एकदम क्रोधित हुए और उनकी तीसरी नेत्र से, क्रोधाग्नि से एक अग्नि पिंड की रचना हुई और सभी देवी देवताओं ने भी अपनी शक्ति में से एक अंश निकालकर पिंड में दिया, और फिर वो अग्निपिंड एक 5 साल के बालक के रूप में आ गया, यानी 5 साल के बालक का रूप ले लिया। शिव जी ने बताया कि ये बालक समय, स्थान और विस्मृति का जीवित अवतार है और इसका नाम बटुक भैरव है। प्राणियों के अस्तित्व की रक्षा के लिए बटुक भैरव ने अपात से युद्ध किया। ब्रह्मा जी के वरदान के कारण अपात को समय में नहीं मारा जा सकता, ना ही अतीत में, ना ही वर्तमान में और ना ही भविष्य में। तब बटुक भैरव ने काल चक्र को वहीं रोक दिया और अपने हाथों से अपात को चीर दिया, अपात को मार डाला। इसीलिए बटुक भैरव को अपाद उद्धारक बटुक भैरव नाम से भी बोला जाता है। शिव जी ने बताया कि बटुक भैरव रूप उनका आदि रूप का प्रकट रूप है, जो पहले भी निराकार रूप में था। अब दूसरा मैं स्टोरी बताती हूँ। हुंड राक्षस के कारण देवी काली बहुत क्रोधित हुई थी। तब भी शिव जी ने बटुक रूप लेकर काली माता को माँ माँ कर रोकर शांत किया था। बटुक भैरव को शिव जी का बाल रूप माना जाता है, सौम्य रूप भी माना जाता है, ब्रह्मचारी रूप भी माना जाता है और शिव जी का आदि रूप जो प्रकट रूप में है ये भी माना जाता है। केवल सात्विक भोग ही बटुक भैरव को दिया जाता है, या यूँ कहें कि बटुक भैरव सात्विक भोग ही ग्रहण करते हैं। अब नेक्स्ट स्टोरी है। अंधक को मारने के लिए भी शिव जी ने भैरव का रूप धारण किया था और अंधक और भैरव जी का भीषण युद्ध हुआ था। फिर उसके बाद ही शिव जी ने अंधकासुर का वध किया था। अब अगली कहानी है ब्रह्मा जी के बारे में, ब्रह्मा जी और बटुक भैरव के बारे में।
तो शुरू करती हूँ। सबसे पहले आप भैरव जी के बारे में थोड़ा सा समझ लीजिए कि शिव जी का 5वां अवतार है भैरव जी, और बहुत सारे रूप हैं भैरव बाबा के। तो यहाँ पर आप भैरव भी नाम रख सकते हैं, बटुक भी नाम रख सकते हैं, और शिव जी भी आप बोल सकते हैं। तो कहानी ऐसा है कि ब्रह्मा जी के 8.5 वर्ष बीतने के बाद जब उन पर अविद्या का प्रभाव हुआ तो देवताओं में भीषण अहंकार उत्पन्न हो गया था। तब उसी कलयुग में सभी शिष्णों दरपरायण हो गए थे। इसका मतलब हुआ कि सब सिर्फ काम इच्छा यानी सिर्फ पेट पूजा और वासना में ही खुद को बिजी कर लिए थे, और वो लोग ना ही वेद ध्वनि सुनते थे, ना ही कोई ज्ञान अर्जित करते थे, यानी कोई भी अच्छा काम वो लोग नहीं करके सिर्फ खाना और वासना में लिप्त हो गए थे। प्रत्येक देश और नगर में भक्षण, पान और मैथुन में निरत हो गए थे, यानी ये सिर्फ खाना और मीन्स मांसाहारी खाना और शराब पीना और वासना में ही उनका दिन व्यतीत होने लगा था। विष्णु, गणेश, सूर्य, शिव को कोई कुछ नहीं मानता था और समस्त संसार को शक्ति स्वरूप मानकर भग पूजा में निरत हो गए थे। ऐसा स्थिति देखकर बटुक का रूप धर शिवजी ब्रह्मा जी से पूछे कि हे ब्राह्मण, आप धर्म का उपदेश करें जिससे हम लोगों का उद्धार हो सके। तब ब्रह्मा ने कहा कि मेरे ऊपर वाले मुख से निःसृत आगम नामक पंचम वेद भोग एवं मोक्ष प्रदान करने वाला है। कलयुग के प्रारंभ में जब यह आप कहते हैं कि सृष्टिकर्ता सदाशिव हैं, तब ब्रह्मा ने कहा कि सृष्टि का कर्ता एवं रक्षक दोनों मैं ही हूँ। यानी ब्रह्मा जी के 5वें मुख से एक 5वां वेद निकला था जिसमें सिर्फ भोग और मोक्ष ही था, उसमें कोई भी धर्म का उपदेश नहीं था। ब्रह्मा जी ने कहा कि कौन बोलता है कि सदाशिव ही सृष्टि के कर्ता हैं, सृष्टि का कर्ता तो और रक्षक दोनों तो मैं हूँ, क्योंकि मैंने सृष्टि की रचना की और मेरे ही द्वारा रक्षण हो रहा है, ऐसा उनके दिमाग में था, 5वें सिर में था। और ब्रह्मा जी ने ये भी कहा कि मेरे ही उदर्व मुख से निर्गत आगम नामक 5वां वेद है, और इस वेद के अनुसार जो आचरण करते हैं उसको परम गति की प्राप्ति होती है। आगे ब्रह्मा जी ने ये भी कहा कि हे बटुक, भक्षण, पान और अंगना से होने वाले सुख को तुम नहीं जानते। इसका मतलब था कि वो बोल रहे थे कि नॉनवेज खाना और शराब मदिरा पीना और स्त्री सुख यानी वासना, ये सब का सुख तुम नहीं जानते। और उन्होंने ये वचन कहकर और आगे भी कहा कि जो इस 5वें वेद को अनुसार पढ़ेगा या आचरण करेगा, वैसा ही काम करेगा, तो उसको परम गति मिलेगी। फिर ब्रह्मा जी के ये सारी बातें सुन के तीनों युगों में धर्म की स्थापना के लिए बटुक के जो नेत्र थे वो क्रोध से, गुस्सा से लाल हो गए और शिव की अवज्ञा होती देखकर, यानी शिव जी के बारे में
वो जब इतना बुरा शब्द बोल चुके थे तो उस कारण बटुक ने अपने हाथों की छोटी उंगली के जो तीखे नाखून थे उससे ब्राह्मण का सिर को काट डाला और पांचवा वेद जो ब्रह्मा जी के पांचवें मुख से निकला था निकल रहा था या निकल कर शिव जी या बटुक भैरव में ही विलीन हो गया, यानी उसमें समा गया। तो ये थे बटुक भैरव के बारे में कुछ कहानियाँ और इससे आपको इन्फॉर्मेशन मिली होगी बटुक भैरव के बारे में। आई होप आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो अपनों के साथ शेयर ज़रूर करें, मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।